दुनिया के 3 सबसे बेवकूफ जानवर जो बेवकूफी के मामले में इंसानों को पीछे छोड़ सकते हैं। टर्की ये दुनिया का सबसे आलसी जानवर है। ये इतने आलसी होते हैं कि बारिश में जंगल में छुपने के बजाय घंटों तक पेड़ों पर भीगते रहते हैं। पांडा ये इतने आलसी होते हैं कि कई बार खुद खाना खाते वक्त भी सो जाते हैं और बच्चा संभालना तो भूल ही जाओ। स्लॉथ दुनिया का सबसे धीमा जानवर, इतना स्लो कि कभी कभी ये सोते सोते ही पेड़ से गिर जाते हैं। ये 24 घंटे में से 22 घंटे तक सोते रहते हैं। इस मुकाबले में इन्होंने इंसानों को पीछे छोड़ दिया है।